और मैं इन सब का बंदा हूँ। अरे भाई भाई, तेरी गर्लफ्रेंड की शादी हो रही है। अरे भाई भाई, हम इतना तेजी में दौड़ के जा कर हैं। जल्दी चल, खाना खत्म हो जाएगा। चल चल चल। 40 रुपए की जलेबी लेके आ। मैं नहीं जाना। क्यों यार, जो इंजन कटदा है मैंने चक्कर आ जाते। आया यार, रोटी खा ला। मुझे किसी के टुकड़ों पर पलने की जरूरत नहीं। ओ टुकड़े नहीं मामा, पूरा ना ना। जी आपके पैसे नीचे गिरे हुए हैं। क्या मतलब पैसे गिरे हुए? प्रैंक कर रही हो तुम मेरे साथ? आप बहुत क्यूट हैं। अरे थैंक यू सो मच। ये प्रैंक था अन्नी के बच्चे। कुर्बानियां से जानवर लैन कुड़ियां नहीं जांदियां। वो क्यों? नहीं तो उन्होंने कहना सी इस बकरे में हमें 3 कलर और दिखाएं। एक्सक्यूज मी, आप सिंगल हैं? जी जी। गुरु सब कुछ आयो रे मां। नो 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 नो। बहुत है पर गुलाब सा कोई नहीं। लड़कियां भी बहुत हैं पर फंसतियां कोई नहीं। ये लड़की पागल है, पागल है, पागल है, पागल है। हाँ? बेबी देखो तुम्हारे रिश्तेदार। अरे ससुर जी, अरे ससुर जी। मेरी जाने जाना क्या चीज है तू, मुझको तो जान से अजीज है तू।你这个操作，你要把我整碎！